क्या आप जानते हैं दुनिया में एक ऐसा भी शहर है जो अपनी इच्छा अनुसार जब चाहे तब बारिश कर सकता है। इस शहर का नाम है दुबई। वैसे तो दुबई के पास लाखों लीटर पानी है, लेकिन ये समुद्र का खारा पानी है जिसे पीने का पानी बनाने में काफी पैसा खर्च होता है। तो आखिर इस शहर में पीने का पानी कहाँ से आता है, चलिए जानते हैं। तो दोस्तों, दुबई रेगिस्तान की बंजर जमीन पर बसा हुआ है। इस जमीन में पानी से ज्यादा तेल निकलता है, इसीलिए यहाँ पानी तेल से भी महंगा है। लेकिन दुबई आज दो तरीकों से अपनी पानी की कमी को पूरा करता है। पहला, समुद्र के पानी को साफ करके इस्तेमाल में लेना, और दुबई का 80% पानी इसी तकनीक से आता है। दूसरा, दुबई बादलों पर प्लेन की मदद से सिल्वर आयोडाइड नामक केमिकल डालता है, जो बादलों से जबरदस्ती बारिश करवाता है, जिसको स्टोर करके पीने के लिए इस्तेमाल में लिया जाता है। वीडियो पसंद आई, सब्सक्राइब करें।